अजय जी, आज हम आपके लिए लाए हैं बहुत ही बेहतरीन लव शायरी। अगर शायरी की एक भी लाइन पसंद आएगी तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। तो चलिए शायरी को स्टार्ट करते हैं। ना जाने वो क्यों हमसे मुस्कुराकर मिलते हैं, कि ना जाने वो क्यों हमसे मुस्कुराकर मिलते हैं, अंदर के सारे गम छुपाकर मिलते हैं। वो जानते हैं शायद नजरें सच बोलती है, कि वो जानते हैं शायद नजरें सच बोलती है, इसलिए वो हमसे नजरें झुकाकर मिलते हैं, इसलिए वो हमसे नजरें झुकाकर मिलते हैं। आई लव यू अजय जी। इस दिल की बस ये ख्वाहिश थी, अपना बना लूं तुझको।